हेलो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ 21 शाफ्ट का फ्लैट टीवी, जिसमें ऑटोमेटिक चैनल चेंज हो जा रहा है। आप लोगों को देखने में लगेगा कोई चैनल चेंज कर रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। ये ऑटोमेटिक हो रहा है बोर्ड से। इस शाफ्ट का SMD बोर्ड है, तो इसमें आप लोगों को लगेगा, कुछ मैकेनिक को लगेगा कि इसका जो चैनल का स्विच है बोर्ड में वो प्रेस हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं, वो स्विच बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये फॉल्ट आ रहा है। हर तरफ से देख लिया, ये फॉल्ट क्यों आ रहा है ये मैं सही करके आप लोगों को दिखाऊंगा, और इसको किस तरीके के सही करना चाहिए वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो बने रहिए इस वीडियो में, ये नई नई जानकारी पाने के लिए, जो कैसे इस फॉल्ट को मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा आप लोगों को, और इस फॉल्ट कैसे ठीक होगा ये जानने के लिए आप बने रहिए इस वीडियो में। आप लोग अभी देख सकते हो ये सही हो गया है। ये सही कैसे किया आप लोगों को दिखाऊंगा और बताऊंगा कैसे ये सही किया। आप लोग देखते रहिए इस वीडियो को। तो इस जगह में आइए, इस जगह में जो कीपैड है आपका, यहाँ पर, तो इसमें जो दिक्कत था इसके कीपैड में ही था। आप लोग देख सकते हैं, ये जो रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस सभी के सभी ड्राई था। तो आप लोग देख लें, ये जो स्विच है, कीपैड का स्विच है, इसमें यहाँ से एक रेजिस्टेंस वाया होके जाता है इस स्विच में, ठीक है। और ये तीनों का तीनों स्विच एक ही इसमें, यहाँ से एक रेजिस्टेंस वाया होके इस स्विच में, यहाँ से एक रेजिस्टेंस वाया होके इस स्विच में जाता है। लेकिन इसका जो पल्स आता है, ये स्विच और उस स्विच का वो दूसरा आता है, और ये तीनों का ये दूसरा आता है। तो इसमें जो पल्स आता है वो तो पल्स तो आएगा यहाँ पर ये रेजिस्टेंस होके, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस में आने से पहले ये जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है यहाँ पर, यहाँ एक स्विच का पल्स आता है और इधर 5 वोल्ट रहता है, ठीक है। और इस स्विच में जब तक 5 वोल्ट नहीं होगा तो ये ठहरेगा नहीं। इसमें भी यहाँ से एक पल्स आता है और यहाँ से ये रेजिस्टेंस के थ्रू ये 5 वोल्ट आता है, और यहाँ पे जो 5 वोल्ट नहीं रहेगा तो ऐसे दिक्कत होगा। तो स्विच के इस पिन में, पॉजिटिव जो पिन है स्विच के पॉजिटिव में 5 वोल्ट रहना चाहिए और पल्स आना चाहिए। इसमें भी पॉजिटिव में 5 वोल्ट रहना चाहिए और पल्स आना चाहिए, तभी ये स्विच काम करेगा, सभी का स्विच काम करेगा। और ये चैनल जैसे काउंटिंग होता है वैसे दिक्कत नहीं होगा। और इसमें 5 वोल्ट नहीं रहेगा तो ऐसा दिक्कत हो जाएगा, तो चैनल अपने आप काउंटिंग होते रहेगा। ये भी नहीं भी होगा, ये भी आएगा तो थोड़ी देर बाद फिर से चला जाएगा और चैनल काउंटिंग होगा। ये इस तरह का फॉल्ट है। इससे भी नहीं होगा तो इसके सारे कीपैड का स्विच ओपन कर देने से ये सही हो जाता है।
जीरो में आना पड़ेगा। जीरो में आने के बाद इसमें ये भी देगा। हाँ, ये भी आ गया है। इसमें सिग्नल देना मैं भूल गया हूँ, अभी सिग्नल दे के देखता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं इस टीवी में पिक्चर आ गया है। तो इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। सही हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। और मुझको ज़रूर मैसेज करना कि उसको क्या दिक्कत है, क्या फॉल्ट है, वो मैं ज़रूर बताऊंगा आप लोगों को वो कैसे वो सही होगा। मोबाइल का हो, एलईडी का हो या टीवी का हो, कोई इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक सरंजाम का कुछ भी दिक्कत आ रहा है वो कैसे रिपेयर करना है वो मैं दिखाऊंगा इस चैनल पे, आप लोगों को भी बताऊंगा। मुझे ज़रूर मैसेज कीजिए और लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।